हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय डेली ब्लॉग। सुबह जगते ही कॉलेज के लिए रेडी होते हैं। रेडी होने के बाद हम लोग कॉलेज जाते हैं। कॉलेज में सबसे पहले लैब क्लास अटेंड करते हैं। उसके बाद ऑडिटोरियम के लिए जाते हैं। ऑडिटोरियम में जाते ही कुछ ज्ञान की बातें बताई जाती है। तो सेशन एंड होने के बाद हम लोग वहाँ से खाना खाने के लिए चल देते हैं। आते ही देखते हैं कि वहाँ बहुत ही क्राउड है। कुछ समय वेट करने के बाद खाना खाते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर दूसरे सेशन के लिए ऑडिटोरियम जाते हैं। सेशन एंड होने के बाद रूम पे चले जाते हैं। धन्यवाद।